जिंदगी सबकी उलझी हुई है, ऐसा हम सबको लगता है। बट कहते हैं अगर जिंदगी को समझना हो तो नेचर को देखना चाहिए। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी कहा है, लुक डीप इनटू नेचर एंड देन यू विल अंडरस्टैंड एवरीथिंग बेटर। हमारी लाइफ एक गार्डन की तरह है। अलग अलग रंग के फूल यानी हैप्पीनेस, अलग अलग पत्ते यानी अलग अलग दिन, कभी अच्छा कभी बुरा। जैसे सूखे पत्ते के पीछे खिला हुआ फूल, मतलब बुरे दिन के बाद अच्छा दिन। तो बात ऐसी है, जिंदगी सिंपल है, इस लटके हुए लकड़ी की तरह। देखने में मैजिक या इल्यूजन की तरह लगेगा, बट अगर मैं ये सोचूं कि ये कैसे यहाँ आया और अटक गया तो शायद मुझे आंसर्स ना मिले। सो आई बेटर सी इट, फील इट एंड एंजॉय।